ओह वाह! $5,000 तो कहीं नहीं गए। हम देख रहे हैं इस वक्त मिस्ट्री ब्रास आइटम। ओह वाह! मेरे ख्याल से ये कृष्णा है, ये मैंने देखा है और मुझे लगता है कि इसके पीछे कोई ना कोई कहानी जरूर होगी। इसे तो सीधा बेच सकते हैं, इसे साफ वाफ करने की भी जरूरत नहीं है। ज्यादा तो नहीं सोचना चाहती, लेकिन मुझे लगता है कि इसके कम से कम $1,000 मिलेंगे। इसकी सही कीमत पता लगाने के लिए किसी एक्सपर्ट को दिखाना पड़ेगा। आपको इसके करीबन मिलना चाहिए 4 से $5,000। मुझे लग ही रहा था। आज मैं बहुत